kids? Okay, so we have completed how many vowel sound? कौन कौन सा vowel complete किया हमने? A, E, I, O, U. U किया आपने complete? No. U बच रहा है ना? आज हम start करेंगे U vowel sound के word families. ठीक है? तो अब और अग, these two word families we will do today. ये दो word families हम आज complete करेंगे. ठीक है? So first take the word family of अब. अब से start करते हैं हम. अब किन दो लेटर का साउंड आ रहा है? अ और ब. ये कौन से लेटर का साउंड होता है? U for umbrella, U for umbrella, so होता है U का साउंड. ठीक है? और ब कौन से लेटर का साउंड होता है? B. Yes. So और ब. अब. ठीक है? चलो अब हम अब को ब्लेंड करते हैं डिफरेंट लेटर से. तो फर्स्ट लेटर है R and the sound of R is R. So rub. Next letter is C. C का साउंड होता है क. So कब. कब क्या होता है? What is the meaning of कब? कब हुआ आपके टाइगर, लायन या बेयर, इनके बेबीज को हम बोलेंगे कब. ओके. नेक्स्ट लेटर इज T and the sound of T is T. So टब जिसमें आप पानी भी भर के रखते हो ना, we call it टब. चलो अब हम करेंगे अब के बाद अग. अ हुआ यू का साउंड और ग हुआ जी का साउंड. अग. ठीक है? अब हम इन दोनों इस वर्ड फैमिली को ब्लेंड करते हैं डिफरेंट लेटर्स से. फर्स्ट लेटर इज H. H का क्या साउंड हुआ? ह. सो अग. हग. हग मतलब गले लगाना. ठीक है? नेक्स्ट लेटर इज J. J का साउंड होता है ज. सो जग. जग. And the last letter is M. And the sound of M is M. So mug. ठीक है? So we did the word family of अब and अग. कल हम these two word families complete करेंगे. ठीक है? अभी हमें क्या करना है? इन दोनों word families को आपको मैम के साथ अपनी बुक में करना है. चलो let's start. So in your book you will take out sheet number 18. sheet number 18 पे हमने जो अभी अग और अब का वर्ड फैमिली किया है उसको हम अपने बुक में ट्राई करते हैं. सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट लेटर से जो कि है बी. बी का साउंड होता है ब. सो बग. बग. यहाँ पे लिख देंगे हम बग. बग क्या होगा? बग मतलब कोई भी इंसेक्ट, स्मॉल इंसेक्ट. नेक्स्ट लेटर है एच.
एच का साउंड होता है ह, सो अग, हग। हग मतलब गले लगाना, गले मिलना। नेक्स्ट है जे। जे का साउंड होता है ज, सो जग, जग। और लास्ट है एम। एम का साउंड होता है म, सो अग, मग। अभी जग और मग क्या होता है आपको पता है? जग हुआ आपका ये, दिस इज जग, ठीक है, ये आपका जग है। और मग क्या है? दिस इज योर मग। मग जिसमें आप मिल्क भी पीते हो ना, उसे हम मग बोलेंगे, ठीक है। दिस इज जग एंड दिस इज मग। नेक्स्ट वर्ड फैमिली करते हैं हम अब का, ठीक है। फर्स्ट लेटर है सी। सी का साउंड होता है क, सो क अब, कब। कब मतलब कोई भी वाइल्ड एनिमल का बेबी, अ वाइल्ड यंग एनिमल, ठीक है। जैसे आपका हो गया लायन हो गया, या फिर आपका बेयर हो गया, ठीक है। इनका बेबी, उसको हम कब बोलेंगे। नेक्स्ट है डी। डी का साउंड होता है ड, सो ड अब, डब। डब मतलब चेंज करना। जैसे इंग्लिश में आपकी कोई लाइन है, ठीक है, कोई इंग्लिश में लाइन बोल रहा है, उसको हमने चेंज कर दिया हिंदी में। वो जो हमने चेंज किया ना, हमने उसको डब कर दिया इंग्लिश से हिंदी में। नेक्स्ट लेटर है आर। आर का साउंड होता है र, सो अब, रब। रब मतलब हैंड को भी आप ऐसे रब करते हो, उसे भी रब बोलोगे। या फिर आपने इरेज़र से रब किया, ठीक है। नेक्स्ट लेटर है टी। टी का साउंड होता है ट, सो ट अब, टब। टब जिसमें आप नहाते भी हो, आपके नहाने का भी टब होता है। तो एक टब होता है जिसमें आप वाटर भर के रखते हो, है ना, उसे हम टब बोलेंगे। सो विद दिस वी हैव completed the word family of ug and अब, okay.